हेलो दोस्तों, वेलकम माय चैनल फिशिंग एक्सपर्ट। आज मैं आपको सिखाऊंगा परमानेंट 3 हुक्स बनाना। इसके लिए चाहिए हमें ये कांच वाली चिपकाने वाली मट्टी, जिसे कहते हैं चिकनी मट्टी, इसे कांच में यूज़ करते हैं, और 3 हुक्स। इसको हम परमानेंटली वेल्ड करके बनाएंगे। इसको पहले एक यहाँ लगा दिया। इसके लिए पहले यहाँ पर आपको घिस लेना है थोड़ा सा, रेक मार से 3 घंटे घिस लेना है, जो मैं घिस चुका हूँ। दूसरा हुक यहाँ लगाना है आपको। तीसरा हुक यहाँ। इसके लिए आपको लेना है इसका कट पीस। आप देख सकते हैं, मैंने काटा है कट पीस। इसको हम लगाएंगे इसके बीच में। इसको करते हैं वेल्ड। इसको वेल्ड कर देना दोस्तों, इसको इसे वेल्ड कर देना है।
ये हो गया दोस्तों परमानेंट, आप देख सकते हैं तो हो गया परमानेंट। अब आप इसमें शुरू करके ये बन गया परमानेंट जुगाड़। ओके दोस्तों, नहीं है यहाँ पर लाइक करना, शेयर करना और नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। ओके बाय।